वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। तो की हाल चाल है मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा नाम है तफ्तरसाद सिंह ਤੇ मैं ਤੁਹਾਡਾ स्वागत करदा गुरसिख टैक चैनल ਤੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਹੀ ਪਾ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਅਨਬਾਕਸਿੰਗ ਲਈ ਆਇਆ ਹੈ ਕੀਬੋਰਡ। ਇਹ ਹੈ ਕੋਸਮਿਕ ਬਾਈ ਦਾ ਟਾਈਟਨ ਮੈਂਬਰਿਨ ਕੀਬੋਰਡ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣਾ ਇਹਨੂੰ ਕਰਦੇ ਅਨਬਾਕਸ ਫਿਰ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਆ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ। तो हुण असी देखते हैं इनकी फील तो वधिया है, बहुत नीट है। इनकी वैसे एल्यूमीनियम बॉडी है, मैटल बॉडी काइंड ऑफ, तो काफ़ी हैवी वेट भी है। तो इन्हें तुहानूं असी थोड़ा जा साउंड विखाने कि कितना दा साउंड आंदा इनकी कीज़ दा। वेट अ सेकंड। One eternity later. ठीक है, मैमब्रेन कीबोर्ड के हिसाब नाल एक डिसेंट सी साउंड है, बट फील वधिया है। बिल्ड क्वालिटी मैं कहांगा बहुत वधिया है रेट के हिसाब नाल। ते अपना उन्हें असीं इनकी RGB चेक करते हैं। नाइस वन। इहदे ते कोई स्पैसीफिक RGB नहीं है, ये एक रेनबो बैकलाइट कीबोर्ड है। तो मतलब इदां ही ऑन करांगे ऑफ करांगे सेम कलर्स रहेंगे, चेंज नहीं हो पाएंगे। तो बाकी काफ़ी अच्छा है। इनका मैं लिंक तुहानूं डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो तुहानूं पसंद है बाय करना चाहते हो तो अपना मेक श्योर चेकआउट द लिंक इन डिस्क्रिप्शन। तो अपना बाकी कमेंट करके दसना तुहानूं वीडियो किदां दी लगी। तो इहदे विच आंदी है रेनबो बैकलाइट RGB तो अपना तो आंदी ने 6 एंटी गोस्टिंग कीज़। जे किसी नूं नहीं पता एंटी गोस्टिंग कीज़ की हुंदियां हन तो मैं समझाना। जे तुसीं मल्टीपल टाइम कीज़ नूं प्रैस करदे हो, ठीक है, तो हर एक टाइम रजिस्टर नहीं होंदियां, ठीक है, बाकी जो नॉर्मल कीबोर्ड्स ने। बट इहदे विच 6 एंटी गोस्टिंग कीज़ ने जिहड़ी गेमर्स ਲਈ यूजफुल है, जिन्होंने मल्टीपल टाइम उन्होंने क्लिक करना होंदा है तो सारियां इकट्ठे रजिस्टर होणियां तो एक गेम प्ले विच डिले नहीं आता। जो कोई वेख रहा है उन्होंने एक डिसेंट कीबोर्ड चाहिए, ठीक है, बिल्ड क्वालिटी बहुत वधिया चाहिए है ना, तो यू शुड गो फॉर इट। तो लाइटिंग डिसेंट है मैं कहूँगा, बट हाँ इहदे ना विजुअल बहुत वधिया है। तो जो तुहानूं ये वीडियो वधिया लगी होवे तो मेक श्योर तुसीं गुरसिख टैक चैनल सबसक्राइब करना, तो अपना वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, तो कमेंट जरूर करना, ठीक है जी। तो अपना बाकी मिलते हैं जी, ठीक है जी। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।